सो हे एवरीवन, वेलकम बैक टू द चैनल। तो आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे JOAIT पोस्ट कोड 817 के बारे में। तो JOAIT पोस्ट कोड 817 के बारे में एक अपडेट निकल के सामने आई है। तो ये अपडेट है टाइपिंग स्किल टेस्ट के बारे में। तो जो भी कैंडिडेट हैं, विजुअली इम्पेयर्ड कैंडिडेट हैं, उनकी टाइपिंग शेड्यूल जारी कर दिया गया है HPSSC ने। तो उनका टाइपिंग टेस्ट होगा 22 जून 2022 को, यानी 22 जून को होगा उनका टेस्ट, और सुबह 10 बजे होगा HPSSC हमीरपुर में ही। तो आप सभी देख सकते हो उनके नाम क्या क्या हैं। तो काफ़ी ज़्यादा कैंडिडेट हैं, टोटल हैं 19 कैंडिडेट हैं। तो इन सभी कैंडिडेट्स की टाइपिंग स्किल टेस्ट होगा 22 जून को। तो बस यार, आज के लिए इतना ही। थैंक यू सो मच।